हेलो गाइस, तो वेलकम बैक माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा कमाल और धमाल की होने वाली है। तो गाइस आज की वीडियो में हमारे पास अभी मैं बताता हूँ गाइस। पहले तो बैठ जाते हैं हम चेयर पे और देख सकते हो गाइस आज की वीडियो में हमारे पास है ये हॉर्न। तो गाइस इसी के साथ आज कमाल धमाल होने वाला है। हमारा प्लान क्या है आज की, हम इसको चला करके और इस पानी में डाल देंगे। तो गाइस तो देखते क्या होता है गाइस। हम इसमें कर देते हैं वायर कनेक्ट, क्या ये पानी में चल पाता है गाइस, यही देखेंगे आज। पहले तो गाइस इसमें करते हैं वायर कनेक्ट अच्छे से और डालते हैं फिर इस पानी में। तो देखते हैं क्या हॉर्न बजता है कि ख़राब हो जाता है। बस ये कर दी मैंने वायर कनेक्ट इसकी। अब जो है गाइस इसको चलाएंगे हम, हॉर्न को चलाएंगे। ये जो है 12 वोल्ट की बैटरी चलता है गाइस। बैटरी तो नहीं गाइस, हमारे पास ये चार्जर है 12 वोल्ट से। तो गाइस ये भी चला देगा जो है इसको। ये जो है गाइस चार्ज भी ये 12 वोल्ट का है। तो गाइस ये डाल दिया मैं ऑन करके गाइस, इसको जो है हॉर्न को इसमें डाल दूंगा। तो देखना गाइस, ये देखो गाइस इसकी आवाज़ देखो गाइस कितनी खतरनाक हो चुकी है गाइस। ये देखो गाइस कितनी तेज पानी फेंक रहा है। ये देखो गाइस रिएक्शन बिल्कुल देखने वाला गाइस। ये देखो गाइस ये ऐसे ऐसे वर्क कर रहा है जैसे कि एक हैंड पंप हो गाइस। ये देखो गाइस कितनी तेज ये पानी को फेंक रहा है और ये जो है गाइस ये पानी के अंदर भी चल रहा है गाइस। ये देखो गाइस, यकीन मानो गाइस ये पानी के अंदर भी चल रहा है गाइस। ये देखो गाइस, ये देखो गाइस पानी के अंदर ये जो है, पानी के अंदर ये जो है हॉर्न परफेक्टली काम कर रहा है गाइस। तो देखा जैसे कि आपने, इतनी मज़ेदार थी वीडियो। तो गाइस यही थी आज की ट्रिक हमारी। तो अगर आपको इस वीडियो में मज़ा तो वीडियो कर दो पहले तो लाइक। तो मिलेंगे किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। ये एक्सपेरिमेंट काफ़ी ख़तरनाक भी हो सकता है, आप इसको घर पे ट्राई करने की कोशिश मत कीजिएगा।